अपना कमीना दोस्त कहाँ है? जोन भाई लड़की का नंबर मांगते रहता था। हाँ फोन लगा यार। हाँ फोन लगा तो साले के काम करता हूँ। हेलो और भाई कहाँ है तू? हाँ आजा, यहीं पे बैठा हूँ मैं। हाँ अपने अड्डे पर आजा। हाँ नहीं मैं कर जू साइड तेरे सामने नीचे इस बारी भी तू मैनू ना करती नहीं मैं कर जू साइड तेरे सामने नीचे इस बारी भी तू मैनू। अबे अपन है हटके इसे एंट्री लेते हैं डटके जान दो। और बताओ। अरे भाई तेरी बाइक कहाँ गई? अरे यार मत पूछ, बाप ने छीन ली यार। क्यों? रात भर मैं चैटिंग करता रहा, तुम्हें पता चला वो मेरा बाप निकला, 2 गाल पे लगा, बाइक छीन ली। चुपचाप से एक लड़के से मांग के लाया उधार, भैया दे दे थोड़ा इंप्रेशन हो जाएगा, दोस्तों से मिलने जा रहा हूँ, चला। और बता भाई तो किसी लड़की का नंबर दे दे यार। देख हर साल इधर हो जाते, कोई लड़की नहीं पड़ती यार। भाई मेरे पास नहीं है इसके पास। अरे तू ही दे दे कोई मेरे पास नहीं, किसी के पास नहीं। तो ये पार्टी करने के लिए बात नंबर मांगने लगा हम लोग को। चल जा जा जा, हम लोग चल अपन लोग चलते हैं। ठीक है भाई, एक हफ्ते के अंदर अच्छी लड़की ने पटा के दिखाया, तुम्हारा नाम भी मैं पूछ नहीं। और बताओ वापस क्यों आ गया? अबे साइकिल लेने आया हूँ। क्यों साइकिल छोड़ आया? मैं फ्री की आती है, तेरे बाप ने दिला के रख दी है ना। अरे आ गया किधर यार है? रुक फोन आ रहा है अभी। हेलो अरे यार मैं नहीं आ रहा हूँ, तुम ही जाओ बाजार अकेले अकेली। मैं नहीं आ रहा हूँ। मैं मेरा फोन दे। मैं आ रहा हूँ, सारे मिलकर काम करेंगे दोनों लोग, टेंशन मत लो, हो जाएगा। मेरा फोन दे। मारा क्यों बे? बहन थी मेरी वो। बहन तो बता देता यार, बहन है, मारने की क्या जरूरत थी? तू साले मेरा फोन लेकर तो भाग गया सीधा। अरे चल ठीक है, कोई नहीं, हो जाता है। नजर से मिलाई मजा आ गया मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा। अरे बोल मंगा दिए लड़की का नंबर, ले पटा लेना जाकर। नंबर है ना? सचमुच लड़की का नंबर जा पटा लेना भाई तू ही मेरा एक दोस्त निकला है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। थैंक यू भाई, थैंक यू। पैसे नहीं है मेरे पास। चल भाई अभी कॉल करता हूँ उसे। ये भाई ये ले ले जा मेरी तरफ से। हाँ हेलो बेबी, आपने मुझे बहुत अच्छी लगती हो। अरे मैं भी लूँगा आपको। अच्छा ट्राई तो करो। अरे समझो ना ऐसा वैसा, मेरे पास पैसा है, टेंशन ना लो, सब हो जाएगा। हाँ अरे कुछ नहीं, बस रिचार्ज करवाना। अरे अभी करवाता हूँ। कितने का? 50? अरे 200 का करवाता हूँ। ठीक है रखो, कल अभी होता है। हाँ हेलो भाई, तुझे नंबर भेजा है पैसा, कर दे रिचार्ज, चाहे जितना चाहे जैसा। ठीक है चल रखता हूँ। ठीक है। हाँ बेबी रिचार्ज करवा दिया मैंने, टेंशन नहीं लेना, सब हो जाएगा। मिल के बनाए वैसे हम अभी थोड़ी देर में। कहाँ पे? अच्छा ठीक है मैं आता हूँ, अभी आता हूँ। घर पे कोई तो नहीं तुम्हारे? बस अभी आ रहा हूँ, टेंशन मत लो। अरे सब हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना। अबे होगा कोई भी कुछ भी, हम भी कमीने से कम नहीं है। अभी आते हैं, टेंशन ना लो। ना संभले नहीं पाना लाजमी दिलदा हो जाना, इश्क तेरा भी हो जाना, नींद भी दूर चली जानी, चैन भी तेरा। छोड़ दे भैया, गलती हो गई मुझसे, मैंने रिचार्ज करवा दिया। चला यार ले यार, थोड़ी भी इज्जत हो रही है। अबे छोड़ दे यार, अरे भाग यार, छोड़ दे। नहीं वो बहुत तेरे को सट्टेबाजी करने का शौक है। अरे गलती हो गई भैया, मेरी इज्जत छोड़ दे। चला यार ले यार भैया, बहुत शौक है तुझको सट्टेबाजी करने का। भैया गलती हो गई। अरे मुझको बताओ रे। कभी सट्टेबाजी नहीं करूँगा।
जब दोबारा मूड हो तो कॉल करना। अरे भैया यार, नहीं, कहीं का नहीं जाना, भूल गया।